तो दोस्तों ये बाथरूम का फिटिंग है, CPVC फिटिंग। और ये जो पॉइंट दिख रहा है नल लगा हुआ है, ये डब्बा टोटी का है। और ये सामने सिस्टर्न का है। और ये लंबा सा पाइप दिख रहा है, ये टंकी से वापसी का है। और इधर आके आपका 3 पॉइंट है आपका एक गीजर का, एक टंकी का और एक सप्लाई वाला। ये टेम्परेली लगा हुआ है। प्लास्टर के बाद टाइल लग के उसके बाद फिनिशिंग होएगा।